असलकुम वरहल वर्कू मानसून का मौसम जो है वो शुरू हुआ हुआ है और ये मौसम जो है वो तकरीबन मिड जुलाई से लेकर मिड सितंबर तक जो है वो चलता है मानसून के मौसम के अतबार से अगर देखा जाए तो ये मौसम जो है वो नहायत ही खुशगवार तरीन मौसम होता है बाज़ अवत चलती हैं बारिशें होती हैं लेकिन अगर सेहत के अतबार तो से देखा जाए तो लोग इस मौसम के अंदर सबसे ज़्यादा बीमार पड़ते हैं ये मौसम जो है वो अपने साथ बहुत सी बीमारियाँ जो है वो लेकर आता है जिसकी बहुत सी वजूहत होती हैं इससे पहले कि हम लोग अपने टॉपिक की जानब आगे बढ़े मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल का नेम है सिंपल ऑर्गेनोपैथी और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो अभी बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आप लोगों को नई से नई आने वाली वीडियोस जो हैं वो मिलती रहें तो मानसून के मौसम के अतबार से अगर बात करें तो चूँकि हर तरफ पानी पानी होता है जल थल रहती है बारिशें होने लगती हैं और वैसे भी जो है ईद अज़ा के बाद यानी जिस वक़्त ईद अज़ा के मौके के ऊपर जो आलैशें होती हैं इनको ठीक तरीके से जब जो है वो तल्फ नहीं किया जाता तो बहुत सी माहौल के अंदर जो है वो आलूदगी फैलती है बारिश होने की वजह से एटमॉस्फेयर जो होता है ये और भी ज़्यादा ख़राब हो जाता है आबो हवा जो होती है उसके ऊपर इसका अच्छा असर जो है वो नहीं पड़ता और इस मौसम के अंदर यानी जिसको हम बरसात का मौसम कहते हैं जो अर्ज होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा निकल आते हैं और मुख्तफ तरह के अमराज जो हैं जो खसूसा पानी की की वजह से रतुबात की ज़्यादती की वजह से पैदा होते हैं उसका लोगों को जो है वो सामना करना पड़ता है जिसके अंदर मतली है कै है ब्लड प्रेशर का लो हो जाना है इसके अलावा जो है वो दिल ख़राब होना खाना खाने को दिल ना करना डायरिया हैज़ा है कॉलरा है टाइफाइड है इस किस्म की बीमारियां जो हैं वो लोगों में आम पाई जाती हैं इसके अलावा गले ख़राब होना बुखार का हो जाना और फिर चूँकि पानी का मौसम है तो उसके अंदर फिर मच्छर और मक्खियों की ज़्यादती और फिर उसकी वजह से खसरा डेंगी जैसे अमराज भी जो हैं वो पैदा होने शुरू हो जाते हैं तो इस मौसम के अंदर खसूसी एहतियाती तदाबीर की जो है वो ज़रूरत होती है और देखें मौसम के खुशगवार होने को आप लोग उसी वक्त इंजॉय कर सकते हैं इसका भरपूर मज़ा ले सकते हैं जबकि आप सेहत के एतबार से ख़ुद भी पूरे तरीके से जो हैं वो फ़िट हों तो अपना बेहद ख़्याल रखा करें और अपने साथ साथ अपने बच्चों का अपनी फैमिली का जो है वो बहुत ज़्यादा ख्याल रखें इसके लिए जो है वो ज़रूरी है कि इन एहतियाती तदाबीर के ऊपर जो है वो अमल किया जाए तो वीडियो को जो है वो आपने आखिर तक ज़रूर देखना है जैसा कि मैंने जिक्र किया इस मौसम के अंदर किन किन अमराज का जो है वो सामना करना पड़ सकता है तो चंद एक एहतियाती तदाबीर हैं कि खाना जो है हमेशा फ्रेश बनाइए फ्रेश खाना खाइए कभी भी एक या दो दिन का रखा हुआ बासी खाना कभी भी इस्तेमाल जो है खूस इस मौसम के अंदर कभी भी मत कीजिए दूसरा जो है वो बाज़ार के खानों से वैसे भी अवॉइड करना चाहिए लेकिन इस मौसम के अंदर खसूस तौर के ऊपर बाज़ार के खाने यानी तली हुई चीज़ें पकौड़े समोसे इस तरह की चीज़ों से जो है वो बहुत ज़्यादा अपने आप को बचाने की ज़रूरत होती है घर का बना हुआ साफ़ सुथरा फ्रेश खाना जो है वो इस्तेमाल कीजिए ठीक है इसके अलावा एक प्रॉपर डाइट प्लान जो है वो उसको मेंटेन कीजिए उसको सेट करके रखिए और उसी के मुताबिक जो है वो अपनी डाइट लें इस मौसम के अंदर नॉर्मली हमारी जो इम्यूनिटी होती है जो इंसान की कुत मुदाफ़त होती है वो कमज़ोर पड़ने लग जाती है जिसम के अंदर वो दर्दें भी जो कभी बहुत पहले हुआ करती थी दोबारा से जो है वो निकलना शुरू हो जाती हैं और जिसम जो है वो थका थका महसूस होने लगता है तो चंद एक गज़ाएँ हैं जिनका इस्तेमाल इस मौसम के अंदर बहुत ज़्यादा किया जाना चाहिए ठीक है जी तो सबसे पहले ऐसी क्या चीज़ें जिनका इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए प्याज का इस्तेमाल जो है वो ज़्यादा करें लहसुन का इस्तेमाल जो है वो ज़्यादा करें पुदीने का इस्तेमाल जो है वो ज़्यादा करें पुदीने की चटनी बनाकर आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं इसके अलावा जो है आप ये कर सकते हैं कि लेमन का इस्तेमाल ज़्यादा करें सिरके का इस्तेमाल जो है वो ज़्यादा करें जितनी भी तुर्श मिजाज की चीज़ें हैं जिनका मिजाज जो होता है वो खुश मिजाज की हामिल होती हैं इन चीज़ों को अपनी डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा शामिल किया करें ठीक है जी अपने नाश्ते के अंदर जो है वो ग्रीन टी कॉफ़ी या फिर चाय वग़ैरह ऐसी चीज़ें आप लोग ले सकते हैं फ्रूट्स के अंदर अगर देखा जाए तो जितने भी वाटरी फ्रूट्स हैं वो खूस खूस जो है वो इनसे एहतियात करने की ज़रूरत होती है तो कोई सा भी ऐसा फल जिस खरबूजा है तरबूज है या सब्जियों में खीरा है ककड़ी है इसका इस्तेमाल आपने बिल्कुल भी जो है वो नहीं करना दूध और दूध से बनी हुई तमाम तर चीज़ें उनको भी आपने इस्तेमाल नहीं करना लस्सी वगैरह का इस्तेमाल जो है वो नहीं करना दूध का इस्तेमाल नहीं करना और दूध से बनी हुई चीज़ों का भी इस्तेमाल आपने बिल्कुल भी नहीं करना ठीक है जी फ्रूट्स के अंदर जो चीज़ें आप लोग ज़्यादा ले सकते हैं उसके अंदर जितने भी तुर्श फल हैं आड़ू का इस्तेमाल आप लोग कर सकते हैं जामन का इस्तेमाल कर सकते हैं फालसे का इस्तेमाल कर सकते हैं चेरी का इस्तेमाल जो है आप लोग कर सकते हैं तुर्श सेब जो है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं तुर्श अंगूर का इस्तेमाल आप लोग कर सकते हैं तो इस किस्म के फ्रूट्स को ज़्यादा इस्तेमाल करें अगर आपको जूसेस भी लेने हैं तो इन्हीं फ्रूट्स के जो है वो जूस जैसे आड़ू का जूस हो गया सेब का जूस हो गया इस तरह के जूसेस आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं ठीक है और खाने में और सब्जियों में भी तमाम तर वो चीज़ें जिनका मिजाज जो होता है उजलाती मिजाज की हामिल होती हैं वो चीज़ें आप लोग ज़्यादा इस्तेमाल करें और उसके साथ साथ जितने भी भुने हुए गोश्त हैं मटन है बीफ है इनका भी आप लोग जो है वो जितना चाहें इस्तेमाल कर सकते हैं तो जो चीज़ें मैंने ज़िक्र की हैं अपने डाइट प्लान को इसके मुताबिक जो है वो सेट कीजिए ठीक है बेसन आप अपनी झज़ा के अंदर ले सकते हैं बेसन से बनी हुई चीज़ें ले सकते हैं और जितनी भी असाबी मिजाज की चीज़ें हैं जिनमें से चंद एक चीज़ों का मैंने जिक्र कर लिया कि जिनको आपको खसूसी तौर पर जिनसे जो है वो अवॉइड करना है उन चीज़ों से जो है वो आप लोग एहतियात बरतें और जिन चीज़ों का मैंने आप लोगों को बताया इन चीज़ों को अपनी ग़ा के अंदर जो है वो शामिल कीजिए ठीक है इसके साथ साथ जो है वो बहुत ज़्यादा एहतियात की ये ज़रूरत होती है कि ठंडे बहुत ज़्यादा जो है वो गीले कपड़े अगर बारिश में कहीं पर से होकर आए हैं तो गीले कपड़े अगर पहने हुए हैं उनको फ़ौर से पहले उतार दीजिए और गीले कपड़े पहनने से भी एहतियात करें गीली जगह पर सोने से या ऐसी जगह पर जहाँ पर नमी जो है वो ज़्यादा हो ऐसी जगह पर भी सोने से जो है वो एहतियात बरतनी चाहिए इससे बहुत ज़्यादा इन फ्यूचर जाके बड़े बड़े प्रॉब्लम्स भी जो है वो हो सकते हैं ठीक है जी बाकी किसी भी खाने की चीज़ को जो है वो खुला मत छोड़ें हमेशा जो है वो ढाँब कर रखें अर्ज का मौसम होता है इस मौसम में जो है तमाम तर अशरात भी अपनी बिलों से और अपने घरों से जो है वो बाहर निकल आते हैं तो इसलिए बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत होती है अपने लाइफ स्टाइल को गुजारने में भी और अपनी अच्छी डाइट लेने में भी तो जितनी अच्छी आप लोग डाइट लेंगे उतनी ही बेहतरीन आपकी सेहत होगी उतना ही आप फ़िट रह सकेंगे जितना फिट रह सकेंगे उतना ही फिर आप इस मौसम को इंजॉय भी कर सकेंगे ठीक है जी इसके साथ साथ एक और आप लोगों को एहतियाती तदाबीर बताती हूँ कि इन दिनों के अंदर अपने घरों के अंदर धुनी का इस्तेमाल जो है वो ज़रूर करें जिसके अंदर आप लोग जो है वो हर्मल लोबान और अजवाइन इसकी धुनी जो है वो आप लोग अपने घरों में जिस कमरे में रहते हैं उस कमरे में बल्कि पूरे घर के अंदर उसकी धुनी जो है वो दे लिया करें ठीक है साथ में एक छोटा सा जो एक नुस्खा है आप लोगों की नज़र पेश करती हूँ उसके अंदर आप लोगों ने ये करना है लौंग दार और काली मिर्च हम वजन इसका सफ़ूफ़ इसका पाउडर बनाकर आप लोगों ने अपने पास रख लेना है और छोटे बच्चों को एहतियातन जो है आपने एक से दो चुटकी दिन में दे दिया करनी है बड़े लोग भी चार से पाँच चुटकियाँ जो है वो इसको आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं ठीक है जी तो बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है एहतियात में ही जो है एहतियात से चलेंगे तो इन किसी भी बड़े मसले को फेस करने की नौबत जो है वो पेश नहीं आएगी हैज़ा डेरिया कॉलरा टाइफाइड हर किस्म की जो इस किस्म के अमराज हैं जो कि पानी या पानी की वजह से हो सकते हैं आलूदगी की वजह से हो सकते हैं माहौल की आलूदगी से हो सकते हैं पानी की आलूगी से हो सकते हैं जिससे अपने आप को बहुत ज़्यादा बचाने की ज़रूरत है उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की इस वीडियो क्लिप से आप लोगों को भरपूर फ़ायदा होगा और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए बेलाइकॉन को प्रेस कर लीजिए असलकूम वरह वक्